Fine, good. You're very quiet today. What? But you're behaving as if you're sitting in the BJP office. Very tentative, quiet. You're sitting in the Congress office. Please feel free, relaxed. You know? Yeah, I prefer this laughter and all going on. It's nicer. नमस्कार साथियों, आज इस विशेष पत्रकार वार्ता में आप सबका स्वागत है। माननीय राहुल गांधी जी एक अत्यंत गंभीर विषय को जिस प्रकार से सत्याग्रही किसानों के ऊपर षड्यंत्रकारी तरीके से हमला किया जा रहा है, उसको लेकर अपनी बात, देश की बात आपसे साझा करने के लिए आपके बीच उपस्थित हैं। मैं उन्हें अनुरोध करूंगा कि वो अपनी बात आपको कहेंगे। नमस्कार। नमस्कार, गुड आफ्टरनून। ऑल ऑफ अस आर अवेयर ऑफ व्हाट इज गोइंग ऑन विद रिगार्ड्स टू द फार्मर्स प्रोटेस्ट, एंड आई जस्ट वांट टू मेक couple of things clear to the younger people, men and women of this country. It's important that you understand what these three laws are. So I'm going to repeat it. The first law destroys the mandi system, destroys the agricultural markets of this country. The second law allows unlimited storage of grain and other materials and will make it practically impossible for our farmers to negotiate their prices. And the third law basically says that if the farmers have a grievance, they cannot go to court. Now, it is very obvious why the farmers are agitated. Because the government is destroying the livelihoods of India's farmers. It is destroying the livelihoods of our labor, and it is going to give the middle class a shock in the coming times because the prices of food are going to skyrocket. Now, what is being done to the farmers is absolutely criminal. You're beating them, you're threatening them, you're bullying them, you're trying to discredit them. The government needs to talk to the farmers. It needs to give a solution to the farmers. And the only solution, as I have said again and again and again, is repealing these laws and putting the laws into the waste paper basket. The government must not think that the farmers are going to go home. They are not going to go home. And my concern is that this situation is going to spread. We do not need this situation to spread. We need a conversation with the farmers and we need a solution. So that is broadly what I wanted to say. Hindi mein bata deta hoon aur desh ke yuvaon ko main kehna chahta hoon, ye jo teen kanoon hain, inko samajhne ki zarurat hai. Pehla kanoon hai जो हिंदुस्तान के मंडी सिस्टम को, एग्रीकल्चरल मार्केट्स को ख़त्म कर देगा, नष्ट कर देगा. दूसरा कानून है जिससे हिंदुस्तान के सबसे बड़े बिजनेसमैन, 3-4-5 बिजनेसमैन, जितना भी अनाज स्टोर करना चाहते हैं, जितना भी अनाज होर्ड करना चाहते हैं, लाखों टन वो कर सकते हैं. अगर इनको ये इजाजत दी गई, किसान दाम निगोशिएट नहीं कर पाएगा. और तीसरा कानून, सबसे अजीब कानून, कि किसान अपनी कठिनाई को कोर्ट नहीं ले जा सकता. ये तीन कानून
केले किसान दिल्ली के बाहर खड़े हैं और सरकार इनसे बात करने के बजाय, सिचुएशन को रिजॉल्व करने के बजाय उनको धमका रही है, पीट रही है, एनआईए का प्रयोग कर रही है, उनको डिस्क्रेडिट करने की कोशिश कर रही है। सरकार को एकदम इन तीन कानूनों को वापस लेना चाहिए, रद्द करना चाहिए। और आज जो हो रहा है शंभू बॉर्डर पे, जो सरकार इन पे आक्रमण कर रही है, को मार रही है, ये बिल्कुल गलत है। अब आपके आपके सवाल। थैंक यू सर, वील नाउ वील स्टार्ट। यस सर, सिद्धार्थ विल बिगिन विद। आप मुझे एक बात बताइए, किसानों को, 50 किसानों को रेड फोर्ट के अंदर किसने जाने दिया और क्यों जाने दिया? क्या होम मिनिस्ट्री का काम नहीं है कि रेड फोर्ट पे इनको नहीं जाना चाहिए, अलाउ करना चाहिए? उसके लिए कौन जिम्मेदार है? सीधी सी बात है, उनको क्यों अंदर जाने दिया, किसने अंदर जाने दिया? होम मिनिस्टर से जाके पूछिए। और उसके पीछे क्या आइडिया था, किस प्रकार अलाउ किया गया, वो भी पूछ लीजिए। संजीव, सी द प्राइम मिनिस्टर, एज आई सेड इन अ स्पीच इन तमिल इन केरला, दिस इज द बिगेस्ट ट्रांसफर ऑफ वेल्थ, द बिगेस्ट ट्रांसफर ऑफ वेल्थ फ्रॉम द लार्जेस्ट नंबर ऑफ पीपल टू द स्मॉलेस्ट नंबर ऑफ पीपल। यू हैव सीन व्हाट हैज हैपेंड इन कोविड। ड्यूरिंग कोविड द पुअर हैव गॉट पुअरर and a handful of rich people, 5-6 rich people have just got richer and richer and richer and richer. This anger that you're seeing in among the farmers, this is that anger, that 5 people, 7 people have everything, we have nothing, aur jo hamara tha wo bhi le rahe hain. To pradhanmantri kya bolenge? Pradhanmantri in 5 logon ke liye kaam karte hain, उनके लिए नोटबंदी की, उनके लिए जीएसटी बनाई, उनके लिए किसानों से मतलब उनका भविष्य छीन रहे हैं, तो क्या बोलेंगे? वो कुछ बोलने को नहीं है, मगर उनको यह नहीं लगना चाहिए कि किसान पीछे हट जाएंगे। और मैं किसानों से कहना चाहता हूं, हम सब आपके साथ हैं, एक इंच पीछे मत हटिए, एक इंच पीछे मत हटिए, यह आपका भविष्य है, इसके लिए आप लड़िए। और ये जो 4-5-10 लोग हैं, ये जो आपका सामान, आपका आपका भविष्य चोरी करने की कोशिश कर रहे हैं, इनको आप नहीं चोरी करने दीजिए और हम आपकी पूरी मदद करेंगे। थैंक यू। न्यूज 24 रमन। देखिए, ये गलत फहमी है बीजेपी को। इसमें अभी एक एक इशू है कि देश के किसानों को, मैंने केरला में, तमिलनाडु में बात की, देश के किसानों को ये कानून अभी तक डेप्थ में समझ नहीं आए हैं। पंजाब में, हरियाणा में, यूपी में, राजस्थान में, इधर बात समझ आ गई है। प्रधानमंत्री को ये नहीं सोचना चाहिए कि यह आंदोलन यहां रुकेगा। यह आंदोलन, मैं बता रहा हूं, यह आंदोलन किसानों से शहरों के अंदर जाएगा, क्योंकि सिर्फ किसान गुस्सा नहीं है। हिंदुस्तान में अब
लाखों युवा हैं जिनसे इन्हीं 5-10 लोगों ने, प्रधानमंत्री ने रोजगार छीना है, उनको भविष्य नहीं दिख रहा है। यह पूरा का पूरा आंदोलन शहरों में फैलेगा। मैं प्रधानमंत्री से कह रहा हूं उससे नुकसान होने वाला है, देश का नुकसान होने वाला है। आप किसानों से बात कीजिए, इस सिचुएशन को रिजॉल्व कीजिए, इन कानूनों को वापस लीजिए, नहीं तो देश का नुकसान होगा। सुनील फ्रॉम, देखिए ये जो इंस्टेबिलिटी है, इस इंस्टेबिलिटी से देश को फायदा नहीं हो रहा है, ठीक है। अन्याय किया है, अन्याय को ठीक करने के बिना इंस्टेबिलिटी नहीं जाएगी। मगर मैं कह रहा हूं कि इंस्टेबिलिटी से फायदा नहीं है, बातचीत करना है और इसको रिजॉल्व करना है, जल्दी से जल्दी करना है। Did he not answer it? He answered it, but I want to, since you're the boss, there's a pattern. If you saw the JNU attack, there was a very concerted attempt of, you know, Desh Maro, Gali Salo, it doesn't even come to my thinking, but this is basically this, and they did it in the night. Again, we saw on Red Fort Day, today again we are seeing some incidents. So there is a pattern in terms of how there is a disruptive element that is being done. You have said the Home Minister should be asked. Don't you feel the Home Minister should resign? Somebody should take responsibility, because after the Union Jack, the British flag was brought down after India's independence in 1947, for the first time we are seeing an attempt from the Red Fort. I think absolutely, the person who has allowed this to happen should resign. But there's no way he's going to resign. I mean, the BJP doesn't take responsibility for its actions. So I don't expect him to resign. But the whole idea is to discredit the farmers. Look, this is a genuine voice. This is a genuine voice, and it is the voice of India that is speaking. Ye desh ki awaaz hai. Pradhanmantri ko sunni hi padegi. Aur main bata raha hu, agar nahi sunenge, ye phailega. Ye baaki pradeshon mein jayega. Isko aap suppress nahi kar sakte. मेरा काफी एक्सपीरियंस है, अब 15 साल पॉलिटिक्स का एक्सपीरियंस है, इसको आप सप्रेस नहीं कर पाएंगे, ये फैलेगा और जोनों से फैलेगा। पीटीआई भाषा, अनवर उसको क्या, उसको लोकल बनाम फार्मर्स बताया जा रहा है कि स्थानीय लोग विरोध कर रहे हैं। हाँ हाँ, एक बात बताइए, ये कितने 70 दिन हो गए अप्रोक्सीमेटली, ये महीनों से यहां खड़े हैं, 10-15 लोग तो नहीं है ना, लाखों लोग हैं, तो कुछ ना कुछ तो होगा, कुछ ना कुछ तो इनको, इनकी फीलिंग होगी, इनका दर्द होगा। ये सबके सब, मतलब लाखों लोग बस ऐसे ही खड़े हुए हैं क्या, बिना कोई कारण? कोई ना कोई कारण तो है, सिंपल कारण है, आप इनका भविष्य इनसे छीन रहे हो, आप हिंदुस्तान के एग्रीकल्चरल सिस्टम को तोड़ रहे हो, आप अपने 2-3 मित्रों को पूरा हिंदुस्तान का एग्रीकल्चर सिस्टम पकड़ा रहे हो, और आपको लगता है कि कुछ नहीं करेंगे? अगर आपके घर में रात को चोर आए, आप उसको रोकने की कोशिश नहीं करोगे क्या? करोगे? तो हर किसान के घर में चोर घुस रहा है, नरेंद्र मोदी जी उनको डाल रहे अंदर, और किसानों, नरेंद्र मोदी जी को लगता है कि किसान कुछ नहीं बोलेगा, घर चला जाएगा, कैसे? सवाल ही नहीं उठता। और चोरी सिर्फ किसानों से नहीं हो रही, चोरी शहरों में वर्कर से हो रही है, चोरी किसानों से हो रही है, चोरी छोटे बिजनेस वालों से हो रही है, स्मॉल मीडियम बिजनेसेस से हो रही है, उनका भी भविष्य तोड़ा जा रहा है। तो अगर ये सोचें कि भाई ये सिर्फ किसान की बात है, गलत है। ये किसानों से मजदूरों तक जाएगा, शहरों में जाएगा, स्लम्स में जाएगा, फैलेगा ये। थैंक यू सईद।
Well, that's something that we'll discuss, but we decided to boycott the president's address because we did not see the relevance of going there. And we didn't see the relevance of going there, and we wanted to stand in solidarity with the farmers. The boycott will go on in the budget. We'll decide that, and I don't think we need to tell you that now. Dana. देखिए हमारा गोल है कि ये जो चोरी हो रही है इसको मैं चोरी कहता हूं और कुछ नहीं है, ये चोरी रोकी जाए। ये हिंदुस्तान के 60% पॉपुलेशन के साथ चोरी की जा रही है, उसको हम रोकना चाह रहे हैं। जिस प्रकार से हम किसानों की मदद कर सकते हैं, जो भी उन्होंने हमसे मांगा हम करेंगे, हम उनके साथ खड़े हैं चोरी रोकने। मैं डायरेक्टली टच में नहीं हूं, बट हमारे लीडर्स मतलब इंफॉर्मेशन तो आता रहता है। मेरा कहना है, आपने एक स्पेस खोली हुई है, आप किसानों से डिस्कस नहीं कर रहे हो, आपने मतलब एक यहां पे आंदोलन खड़ा है, पॉलिटिकल स्पेस है, आपको जल्दी से जल्दी उस स्पेस को बंद करना चाहिए, आप सरकार हैं, क्योंकि इससे देश का फायदा नहीं हो रहा है। तो हमारा कहना है इसको आप जल्दी रिजॉल्व कीजिए, आप टाइम जाया मत कीजिए। इसमें जो हमारे किसान हैं उनसे आप जल्दी से जल्दी बात कीजिए और इसको रिजॉल्व कीजिए और सिचुएशन को ठंडा कीजिए, यह हमारा कहना है। उसमें दो तीन गलत प्रकार के लोग हों वो ठीक है, उन पर आप एक्शन लीजिए, मगर जो लाखों लोग खड़े हैं वो जेन्युइन लोग हैं। थैंक यू सो मच। एनी लास्ट क्वेश्चन? But tell me one thing, simple thing. BJP said we will withdraw these laws for 3 years, right? Two years. If you're ready to withdraw them for 2 years, why can't you withdraw them? What is the problem? Then after 2-3 years, you bring them back, try it again. What is the problem? If you're ready to say, I'm ready to withdraw them in 2 years, why can't you withdraw them right now and say, 3 saal baad baat karenge, phir se try karte hain. Aap karo. मगर जब आप करोगे बातचीत करके करो, किसानों से पूछ के करो, वी विल हेल्प यू। वी ऑल्सो अग्री दैट द एग्रीकल्चरल सिस्टम नीड्स रिफॉर्म, राइट? बट वाई आर यू बींग सो स्टबर्न? गलती एक्सेप्ट कर लो कि आपने फोर्सिबली डाल दिया, आपने गलती कर दी, एक्सेप्ट कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप 2 साल आप कह रहे हो कि 2 साल के लिए हम विद्रॉ कर देंगे, आप परमानेंटली विद्रॉ करो, 3 साल बाद आ जाओ, कहो भैया फिर से ट्राई करते हैं, हम आपकी मदद करेंगे, हमें रेजोल्यूशन चाहिए। थैंक यू।